छींक आना जानलेवा हो सकता है अगर आप ये गलती करते हो। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया, जानते हैं आज की इस वीडियो में। दरअसल जब हमें छींक आती है तो हवा में मौजूद बैक्टीरिया या दूसरे पार्टिकल हमारे जिस्म में दाखिल होते हैं और हमारा इम्यून सिस्टम उस वक्त अलर्ट हो जाता है। उन्हें बाहर निकालने के लिए ही छींक आती है, जिसकी स्पीड तकरीबन 160 किलोमीटर पर आवर तक हो सकती है। छींक को रोकने की कोशिश आपके ब्रेन को भी डैमेज कर सकती है। इसके अलावा छींकते वक्त कुछ सेकंड के लिए हमारा सांस, दिल की धड़कन और जिस्म के कई और हिस्से रुक जाते हैं। ये कैफियत इस तरह की होती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दूसरी जिंदगी अता की हो, इसलिए छींकते वक्त अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए।